यहाँ पे देसी मुर्गा पकड़ा जा रहा है और पिंजरे के अंदर ये देखो पिंजरे से पकड़ के भैया बाहर लेके आ रहे हैं देसी मुर्गे को। तो यहाँ पे जो मुर्गा है ना वो वेट के हिसाब से दिया जाता है। अभी इसका वेट किया जा रहा है और यहाँ पे इसका वेट आ रहा है भाई साहब 1 किलो 600 ग्राम के करीब भाई साहब ये देख सकते हो। अभी इसको डुबकियाँ कराई जा रही हैं गर्म पानी की। तो गर्म पानी की डुबकियाँ ना इसको इसलिए कराई जाती है ताकि ये देसी मुर्गा है, इसकी स्किन बहुत मोटी होती है तो इसके फेदर्स जो है वो बढ़िया तरीके से उतर जाए, एकदम इसकी सफाई अच्छे से हो जाए। अब ये मशीन स्टार्ट कर दी गई है और इसके अंदर चिकन को डाल दिया है साफ करने के लिए। और आपको ना पहली बार ये मशीन देखने को मिल रही होगी क्योंकि आमतौर पर ना चिकन वाली शॉप्स में ये मशीनें मिलती नहीं है, जो कि यहाँ इन्होंने रखी हुई है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से सेटअप है, इसके अंदर चिकन के फेदर्स जो है ना वो फटाफट से उतर जाते हैं। और यहाँ देखो एक लकड़ का तना रखा हुआ है जिसके ऊपर ये अभी इसको साफ कर रहे हैं और इसके ऊपर जो है मुर्गे के पीसीस किए जाएंगे। पहले इसको गर्म करेंगे, फ्राई करना पड़ेगा एकदम फ्राई। और ये देखो जब ये गर्म होगा ना तो ये बिल्कुल एकदम सिकुड़ जाएगा। तो थोड़ा भैया बताएंगे ना गर्म करने से क्या हो जाएगा, क्या होता है? इसकी स्किन बिल्कुल टाइट हो जाएगी भैया। जैसे जैसे गर्म होता जा रहा है ना ये सिकुड़ता जा रहा है और भैया ने बोला इसकी स्किन जो है ना वो बिल्कुल टाइट हो जाएगी एकदम अच्छे तरीके से जैसे जैसे गर्म होगा। और ये देख सकते हो इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है। तो यार देख सकते हो चिकन को साफ़ किया जा रहा है, पूरा इन्होंने पंजा साफ़ कर दिया है। और ख़ास बात ये रहती है देसी मुर्गे की, देसी मुर्गे का जो है ना पैंचड़ा नहीं खाया तो इसका मतलब देसी मुर्गा नहीं खाया। और देखो स्किन जो है ना इसकी इतनी मोटी होती है ना, जो स्किन इसके साथ ही रहती है, उतरती नहीं है बिल्कुल भी। देसी मुर्गा जो है यहाँ पर काट के रख दिया गया है और अभी जो है चूल्हा गर्म किया जाएगा और उसको बनाया जाएगा भाई साहब पूरे देसी स्टाइल से देसी मुर्गे को चूल्हे पर। अब ये प्याज काट के ले आए चूल्हे के पास, अब रखी जाएगी जी भाई साहब चूल्हे के ऊपर कढ़ाई। तो ये डाल रहे भैया बीच में तेल पूरा गर्म हो चुका है और यहाँ भैया लेके आए हैं प्याज डालने के लिए बीच में। और तो साथ में क्या डालेंगे भैया जीरा। तो ये सबसे पहले आ गया जी गरम तेल में जीरा और ये आ गया जी प्याज। 10 मिनट तक भाई साहब ये देखो प्याज भुने जाएंगे यहाँ पे बढ़िया तरीके से। तो इसके अलावा भैया और क्या क्या डाला जाएगा अभी इसके अंदर? अदरक डालेंगे और गरम मसाला डालेंगे, कूट के डालेंगे और कुछ डालते हैं हम। तो भाई साहब देखो प्याज जो है वो अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अभी इसके अंदर मुर्गा ऐड किया जाएगा, मुर्गा यानी कि भाई साहब देसी कुक्कड़। तो ये देखो देसी कुक्कड़ जो है पूरा ऐड कर दिया गया इसके अंदर और पंजे भी ऐड किए गए हैं साथ में। और अब देखो इसको पूरी राड लगाई जा रही है, इसको हिलाया जा रहा है अच्छे से। और ये भाई साहब लेग पीस चेक करो, ज़बरदस्त लग रहा है इसका देख के। तो भैया कितनी देर भुनेंगे इसको ऐसे? कम से कम 20 मिनट भैया पहले भुनेंगे, उसके बाद पानी लगाएंगे। तो 20 मिनट तक इस मुर्गे को ऐसे पहले भुना जाएगा, उसके बाद इसमें बाकी चीज़ें ऐड की जाएंगी। तो ये देखो भाई साहब सिलबट्टे के अंदर ना यहाँ पे ये कुट्टम कुटाई चल रही है मसाले की। जैसे कि आपको पता ना देसी मुर्गा बन रहा है, देसी स्टाइल से बन रहा है, चूल्हे में बन रहा है। ऊपर से भाई साहब मसाले भी जो है ना पूरे देसी तरीके से ताज़े जो हैं सामने के सामने पीस के दिए जाते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। जो अभी मसाला यहाँ पे कूटा जा रहा था ना, अब ये डाला जा रहा है भाई साहब मुर्गे के बीच में, जिसमें कि मिर्च है और काफ़ी सारी चीज़ें और अदरक लहसुन जो है इन्होंने बीच में डाला हुआ है। पेस्ट इन्होंने पूरी तैयार कर दी है, हरी मिर्चें कुट के डाल दी हैं। तो बढ़िया तरीके से अब देखो कढ़ाई में इसको राड़ लगाई जा रही है अच्छे से। तो ये आप देख सकते हो बढ़िया तरीके से पूरा मसाला जो है मिक्स किया जाएगा। तो ये देख सकते हो भाई साहब हमारा देसी मुर्गा जो है ना यहाँ पे बनके तैयार हो चुका है। और देसी मुर्गे के अंदर एंड में डाली गई जी हल्दी। खाली अब इसको मिक्स करना है और उसके बाद आ जाएगा ये प्लेट में। लगभग इसको भाई साहब 2.5 घंटे हो गए पकते हुए। तो ये देखो पूरा एकदम हरा धनिया इसके ऊपर डाल दिया गया है, चूल्हे के ऊपर से कढ़ाई उठा ली गई है और अब परोसा जाएगा जी ये देसी स्टाइल वाला मुर्गा। ये आ रहा है जी भाई साहब देसी मुर्गा। ओए होए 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 होए। और ये देखो भाई साहब कितने सारे इसके पीसीस हैं, ये सारे के सारे डाल दिए भाई साहब इसके अंदर। इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो चुकी है और प्लेट में लग के आ चुका है जी देसी मुर्गा यानी कि देसी कुक्कड़। तो आप भी अगर ऐसा देसी चूल्हे पे बना हुआ देसी मुर्गा खाना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं जी DK रॉ चिकन शॉप में, जो है जी कट्टल बटाल रोड नगरोटा जम्मू में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना और फूड फाउंडर को ऐसे ही बढ़िया बढ़िया टेस्टी खाने की वीडियो देखने के लिए फॉलो करते रहना।